हेलो दोस्तों, वेलकम टू एग्जाम विस्टा। इम्पोर्टेंट अपडेट्स थी कुछ मुझे आपको देनी थी। ये कुछ इम्पोर्टेंट अपडेट्स हैं जो कि लास्ट कुछ दिनों में हुई हैं। तो ये मैंने एसएससी की वेबसाइट खोल रखी है, जैसा आप दिख रहा है, जैसा कि आपको दिख रहा है। ये इम्पोर्टेंट नोटिस है एग्जामिनेशन चेंज करने की। और कुछ इम्पोर्टेंट कैलेंडर आया था अभी 17 तारीख को, आप देख सकते हो यहाँ पे। तो ये मैंने ओपन कर रखा है, देखते हैं एक बार क्या चीज है। और इस वीडियो में हम कुछ चीजें डिस्कस करेंगे, इम्पोर्टेंट चीजें डिस्कस करेंगे। अ, तीन चार चीजों के बारे में बात करूंगा मैं इस वीडियो में। आपको वीडियो पूरा देखना है। सीएचएसएल टाइपिंग डेट के बारे में बात करेंगे एक बारी, हमने कैंपेन किया था उसके बारे में बात करेंगे। और एसएससी कांस्टेबल पुलिस कांस्टेबल का जो फॉर्म है उसमें टोटल फॉर्म कितने भरे गए, आरटीआई की रिप्लाई है उसके बारे में बात करेंगे। और जो कैलेंडर रिलीज हुए हैं उन चीजों के बारे में बात करेंगे। बाकी लास्ट में मैं आपको एक सजेशन दूंगा और वीडियो रिकमेंड करूंगा जिससे आपको देखना है। और उसको देखने के बाद आपको सीएचएसएल का जो अभी अपकमिंग एग्जाम है उसमें आपको काफी फायदा होगा। राइट, तो आपको वीडियो पूरा देखना है। तो ये नोटिस आया है, आप देखो ये नोटिस है। इसमें क्या है कि ये पहले जो चार एग्जाम थे, शायद ये मैंने आप वीडियो बना के आपको बता दिया था, ये चार एग्जाम के शेड्यूल जारी होने थे, ये चीजें थी। और चेंज इन एग्जामिनेशन का ये नोटिस आया था, कल से स्टार्ट हो चुका है। आप अपने जो सेंटर्स है, एग्जामिनेशन सेंटर्स, वो आप चेंज कर सकते हो। इस लिंक पे आप जाके चेंज कर सकते हो। 26 से कल से स्टार्ट हो चुका है। आपको लॉगिन करना है अपने अकाउंट में, वहां पे लॉगिन पासवर्ड आपके पास होगा, आपको लॉगिन करना है। वहां पे जाके आप अपना एग्जामिनेशन सेंटर जो है चेंज कर सकते हो, अगर आपने इन चारों में से कोई फॉर्म भरा हुआ है तो। जैसे कि सीजीएल टायर 2 का, राइट, सिलेक्शन पोस्ट फेज 7 एग्जामिनेशन 2020, स्टेनोग्राफर का और जूनियर इंजीनियर का। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट अपडेट थी एक तो। और बात करते हैं इसके बारे में। ये टाइपिंग का बहुत ज्यादा प्रॉब्लम चल रहा था, तो उस दिन हमने कंपेन भी किया था। तो कंपेन तो हुआ ही था। कंपेन में हमारा क्या था, बहुत ज्यादा लोगों ने पार्टिसिपेट नहीं किया था, शायद बहुत कम कैंडिडेट्स हैं, आपको पता है टाइपिंग के लिए। तो हम यहाँ पर आपको दिख रहा होगा 27 पे ही ट्रेंड हुए थे, 27 तक ही लेके आ पाए थे। हमारा हैशटैग ये था CHSL 2018 टाइपिंग टाइपिंग रेट। तो 56,000 के अराउंड ट्वीट हुए थे टोटल। तो ये 27 पे ट्रेंड हुआ था, जो मैंने लास्ट फॉलो किया था इसको, राइट। और इसकी बात करें टेंटेटिव डेट की, तो कुछ कैंडिडेट्स ने यहाँ पे अपने रीजनल साइट्स पे मेल किए हैं, वहां पे उनका रिप्लाई आया है। आप देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, देखो ऊपर, व्हेन विल एसएससी कंडक्ट एसएससी सीएचएसएल 2018 स्किल टेस्ट टायर 3। तो ये वेस्टर्न रीजन का है, मुंबई लिखा, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है टेंटेटिव डेट फॉर द स्किल टेस्ट ऑफ CHSL 2018 मे बी राइट, मे बी इन द मंथ ऑफ अक्टूबर। यू मे कीप वॉच ऑन रीजनल वेबसाइट, यहाँ पे लिखा हुआ है फॉर फर्दर अपडेट। तो हम ये नहीं कह सकते कि अक्टूबर में ही होगा, ये कह रहे हैं मे बी। और जहां तक मैं इसको फॉलो कर रहा हूँ चीजों को, तो कुछ कह रहे हैं कि नवंबर में है, कुछ कॉल करके बात कर रहे हैं ऐसे सेंटर पे, कुछ वैसे बात कर रहे हैं, मतलब जर्नलिस्ट हैं जो कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, उनके हिसाब से वो तो ये कह रहे हैं कि इस साल में ही होगा। लेकिन इस साल में अभी नवंबर भी है, दिसंबर भी है, और नवंबर दिसंबर हमारा पूरा पैक है। आप देखो यहाँ पे अगर इस शेड्यूल की बात करें, ये सारे एग्जाम्स ये सारे एग्जाम्स जो है पूरे नवंबर दिसंबर में आप देख सकते हो। वहाँ पे मतलब मैंने वीडियो बना रखी है, नवंबर दिसंबर पूरा पैक है, पूरे एग्जामिनेशन सेंटर फुल है ऑलमोस्ट, बैक टू बैक एग्जाम्स हैं। राइट, आपका CHSL है, सीजीएल टायर 2 है, उसके बाद सीपीओ है, देन उसके बाद कांस्टेबल है, एसएससी कांस्टेबल एग्जाम है। तो सारा पूरा पैक है नवंबर दिसंबर। तो मोस्ट लाइकली जो है, जो एग्जाम है CHSL टायर 3 का टाइपिंग का, वो अक्टूबर में हो सकता है, मुझे ऐसा लगता है, राइट, अक्टूबर में हो सकता है। बाकी हम कोशिश करी थी हमने ट्रेंडिंग में लाने की, तो 27 तक पहुंच पाए। अब बात कर लेते हैं कि मैंने बोलता कि आपको उसके बारे में बताऊंगा, फॉर्म कितने भरे गए हैं कांस्टेबल के। तो ये आरटीआई का रिप्लाई आया है, आप देखो, एज पर रिकॉर्ड टोटल कंप्लीटेड एप्लीकेशन फॉर्म रिसीव्ड इन कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव दिल्ली पुलिस के 28,95,676 फॉर्म भरे जा चुके हैं। यूआर के आप देखो 7,16,000 है, यहाँ पे आप देख सकते हो। ईडब्ल्यूएस की 63,000 है, और ओबीसी की बहुत ज्यादा है, आप देखो 11,58,305। आप सोचो ओबीसी का कितना ज्यादा कंपटीशन है। और मेल्स यहाँ पे आप देख सकते हो 21,72,246 है, और फीमेल का 7,23,430। तो ये कुछ अब इम्पोर्टेंट अपडेट्स थी मुझे आपको देनी थी। और
एक चीज और मैं आपको बता रहा था कि मैंने CHSL 2018 जो टाइपिंग टेस्ट है उसकी वीडियो बना रखी है, आप वो वीडियो देख सकते हो, मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और कुछ बोलते हैं कि लास्ट 20 डेज की स्ट्रेटजी बता दो, लास्ट 40 डेज की स्ट्रेटजी बता दो। मैंने एक वीडियो बना रखी है, आप उस वीडियो को पूरा देखो, उससे आपको कट ऑफ का पता चलेगा, आपको पता चलेगा आपको कितने स्कोर करना है, सेफ स्कोर क्या है, अभी तक का क्या ट्रेंड रहा है कट ऑफ का, उन सारी चीजों के बारे में उन वीडियोस को देखने के बाद आपको पता चल जाएगा, राइट। और जो मैंने टाइपिंग की वीडियो जो CHSL 2018 वालों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वो मैंने यहाँ पे वीडियो बना रखी है, आप उसमें देखोगे। मैंने आप उसमें बता रखा है कि स्पीड आपको कितनी चाहिए, आपको कैसे प्रैक्टिस करनी है, कौन से कीबोर्ड यूज करने हैं, कितने टाइम प्रैक्टिस करनी है, कौन सा सॉफ्टवेयर यूज करना है, और सारी चीजें, एरर कैसे कैलकुलेट होता है, कितने % एरर अलाउड होता है, सारी इन्फॉर्मेशन है उस वीडियो में। आप उस वीडियो को देखो, आपको काफी फायदा मिलेगा और आप जो है अच्छे से अपना जो टाइपिंग टेस्ट वगैरह की प्रैक्टिस कर पाओगे और स्ट्रेटजी वगैरह भी बना पाओगे, राइट। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। आई होप आपको अच्छी लगी होगी ये वीडियोस और अपडेट। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब दिस चैनल। थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।